ओ माय गॉड, देखो यार कितना प्यारा लग रहा है, बुडबुडी। वाह दोस्तों, कितना बड़ा जीसीबी है, प्यारा सा। वाह, चलो इससे हम खुदाई करते हैं। क्या स्टैंड मारा है हमारा जीसीबी ने, देखिए। वाह, इस बार यहाँ पर हमें पता चला है कि यहाँ पर खजाना है, गोल्डन कॉइन एंड मुद्रा। चलो इसको हम उठाते हैं, ये अमेरिका से एक्सपोर्ट होकर आया है। वाह देखिए दोस्तों, यहाँ पर कॉइन है, इसको भी हम उठाते हैं, उठाकर आपको दिखाते हैं क्या कितना सारा कॉइन है। देखिए देखिए, गोल्डन कॉइन एंड मुद्रा है यारो, मेरे प्यारो। वाह, कितना सारा है हमारा टॉय और आपका भी टॉय। ओ माय गॉड, देखिए दोस्तों। ये क्या है, देखिए, ये है पापा के परी वाला स्कूटी टॉय। ओ माय गॉड, और एक प्यारा सा स्कूटी। वाह, इसको भी चलाते हैं। ये क्या है, ये ऑटो सीएनजी, ये ऐसा क्यों है? चलो इसे हम ठीक कर लेते हैं। ए बढ़िया, ठीक हो चुका है। चलो इसको भी चलाते हैं। वाह, पुलिस कार, वेरी नाइस, गुड लुकिंग। वाह, चलो जी। रॉयल एनफील्ड, ओ माय गॉड, कितना है खूबसूरत रॉयल एनफील्ड। चलो इसको भी चलाते हैं। गड्ढा में गिर चुका है, क्या एक्ट है यार। वाह वाह, प्यारा सा पंछी। ओ माय गॉड, इसको उड़ा लेते हैं, उड़ाते इसे हम आप इसको डंपर में बैठा देते हैं, हमारा प्यारा का पंछी को डंपर में। देखिए दोस्तों, वाटर में क्या है, ये हमारा स्टीमर, ये बहुत ही बढ़िया चलेगा। चलो इसको हम चला कर दिखाते हैं, बहुत ही बढ़िया साउंड होता है इसमें। चलो, रेडी टू माई वाटर। इसे जलाने के लिए आपको इधर फायर करना है, फायर से आग धराना है। वाह वाह, चालू हो चुका है हमारा स्टीमर, प्यारा सा स्टीमर। ओह माय गॉड, देखो कितना प्यारा लग रहा है, बुलबुली स्टीमर। हाँ, बहुत ही बढ़िया। देखो अंदर आग जल रहा है। इधर बहुत सारा है, नाइट मोड में इस तरह से चल रहा है हमारा स्टीम इंजन, क्या बढ़िया लुक आ रहा है, देखिए। ये क्या है, ये है हमारा प्यारा सा रिलायंस ऑयल टैंक। चलो इसको भी हम चलाते हैं। किससे टक्कर हो चुका है, देखिए, ये है हमारा प्यारा सा ट्रॉफी। ओ माय गॉड, ट्रॉफी है, बहुत ही बढ़िया ट्रॉफी। गोल्डन वर्ल्ड कप, फीफा वर्ल्ड कप का ट्रॉफी है यारो, इसलिए करो लाइक। वाओ, दिस इज मोनस्टर कार। ओ माय गॉड, बहुत ही प्यारा है हमारा ये मोनस्टर कार। ये क्या है, ये है हमारा स्टीम इंजन। चलो इसको करते हैं ऑन। बहुत ही पटरी से बिखर चुका है हमारा स्टीम इंजन, यहाँ पर उल्ट चुका है। ओ माय गॉड, ये बुलेट, और यहाँ पर हमारा स्टीम इंजन इस गड्ढा में उल्टा चुका है। अभी भी चक्का चल रहा है हमारे स्टीम इंजन का। चलिए आपको दिखाते हैं। ये हमारे स्टीम इंजन और हमारा बुलेट बाइक का कुछ पार्ट्स खराब हो चुका है, इसलिए हम इस टैंकर के ऊपर उठा देते हैं, उठाकर सर्विसिंग पर लेके जाते हैं। चलो इस ट्रेन को भी हम इस टैंकर पर उठा देते हैं और हमारा बुलेट को भी इस टैंकर पर उठा देते हैं। सर्विसिंग पर लेके जाना है गैरेज। चलो
जीसीबी के इस बार हम रोड क्रॉस कराने वाले हैं। देखिए दोस्तों यहाँ पर क्या है, जीसीबी भी मौका पर आ चुका है। इस पर गड्ढा खोदना पड़ेगा और क्या निकलता है चलिए आपको दिखाते हैं। क्या है यारो, देखिए देखिए बहुत ही प्यारा गोल्डन वाला ट्रॉफी। ओ माय गॉड, स्टार और गोल्डन, वाओ क्या खूबसूरत है यारो मेरे पैरों। चलो इसको भी हम टैंकर पर ऊपर उठा देते हैं। इसको भी बहुत ही फ्रेश करना है हमें। चलो चलो ये क्या है, वाह ये कॉन्सेप्ट कार। ओ माय गॉड, चलो इसको भी प्ले करते हैं। बहुत ही बढ़िया, वाह ये हमारा प्यारा से हेलीकॉप्टर। चलो इसको उड़ाते हैं। एक टक्कर हो गया। ये क्या है, किसके साथ? ओ माय गॉड, ये है जूसर मैसिंग और इस ट्रॉली पर, इस डंपर पे है मैंगो। ये है मैंगो। हम ट्रॉली को इस बार इस डंपर को हम एक साथ सब ढाल देते हैं हमारे फ्रूट को। हम इससे जूस बनाएंगे। ट्रॉली खाली हो चुका है। क्या क्या है दिखाते हैं। ये है अनार, पपीता, मैंगो, ऑरेंज। इससे हम इसका जूस बनाएंगे। चलो जूस बनाते हैं। वाह जूस हो चुका है।